हेलो दोस्तों, आज हम आपको होंडा शाइन का सेल्फ बना के बताएंगे जो सेल्फ कैसे बनाया जाता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। एक दो तीन चार पाँच गो हो कैमरा में जाने के बाद चाय पूरा एकदम लगा देते हैं ना, फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं के बाद वीडियो पे, तब ना लोग सीखेगा कि हाँ ऐसे ऐसे हुआ। ना कर सब कुछ वीडियो पर से तो हमारे घर उधर से काम करे। हाँ इंजन बनैया ना हो तो भेज दिया कह रहे हैं। सब कुछ बना के दिखा दीजिएगा, हम लोग खोज खोज करके साले घर बैठे हुए बनाते रहेंगे। तो बहुत लगा देता है। चिपकता है तब ना उसको लेयर बना कर रखा, इधर उधर नहीं भागने देता होगा। मिस्त्री बनूंगा बुझे भी नहीं करेगा, कितना भी के बनेगा। मिस्त्री बताइए नहीं मिस्त्री का हाथ बुझा है ना, आपका नाम लिखा है। मिस्त्रियों को दिखा दीजिए कौन मिस्त्री है, वो भी दिखना चाहिए। लास्ट में नीचे से ऊपर तक लीजिए, ऐसे कर दीजिए बंद कर सकते। एक हल्का झलक हो। मोबाइल होल्डर आता है ना, वो रख लेंगे ना तो उसमें क्या होता है कि बैलेंस हाथ थरथराएगा लेकिन वीडियो नहीं थरथराएगा। ये रख ले है ना, वो जो रख ले था DKT वाला ये छोरा रखे हुए हैं, उसका तो अच्छा खासा सब्सक्राइबर हो गया होगा। क्या नाम था उसका? सुमन। हाँ, वो बनाए हुए क्या था, बाय एंड सेल। हो
फिर स्टॉप मारिए ना, फिर फोन लगाएंगे, स्टार्ट करेंगे तो बताएंगे ना। लाइए जस्ट हाथ पर तो कैमरा पे हाँ यही ना ठीक है, बाइक सर्विस सेंटर। चलिए पूरे गाड़ी का लग रहा है। 163 सब्सक्राइबर हो गया। लास्ट में गाड़ियों नंबर लास्ट में दिखा दिया। 163 हो गया है। हाँ तब 61 था, दिखाइए, इसके बाद हम चालू करेंगे। इसका दिखा दीजिएगा, दिखा दिए, वीडियो में काटिए इसको। चेहरा दिखा दीजिए। दिखा दीजिए। काम कर रहा है, आप लोग कॉल करके